नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पीसी वाले यूट्यूब चैनल पे। और आज की वीडियो में हम पीसी रिलेटेड कुछ मिथ्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो तुमने सुनी होगी, या तुम भी इनमें से शायद किसी से वाकिफ होंगे, या तुम भी इनमें से किसी को मानते होंगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहली पीसी जो मिथ है वो ये है कि तुम लोग अक्सर क्या करते हैं, एक हार्डवेयर ले लेंगे बहुत तगड़ा और दूसरा ले लेंगे बहुत वीक। जैसे उन्होंने अगर कोई सीपीयू ले लिया, मान लो एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूँ मैं, सीपीयू ले लिया i7 और जीपीयू में ले लिया 1050 Ti। या कुछ लोग उल्टा करते हैं, वो लोग ये करते हैं कि सीपीयू तो ले लेते हैं बहुत वीक पेंटियम जैसा, लेकिन ग्राफिक कार्ड ले लेंगे 1080 Ti। सो वो लोग ये सोचते हैं कि अगर हमारा ग्राफिक कार्ड जो गेम के लिए ज़्यादातर ग्राफिक कार्ड ही परफॉर्मेंस होती है, तो हम ग्राफिक कार्ड तो तगड़ा ले रहे हैं तो हमारे गेम्स जो है वो खतरनाक ही चलेंगे। लेकिन वो सीपीयू बहुत बेकार ले लेते हैं। तो यहाँ पे दिक्कत क्या आती है दोनों केसेस में, तुम्हें बताऊं, क्योंकि तुम्हारा एक हार्डवेयर अंडर पावर है, मतलब दूसरे को वो अंडर पावर कर रहा है, वो दूसरे को बॉटल नेक कर रहा है। अब देखो, गेमिंग के दौरान दोनों सीपीयू और जीपीयू दोनों जरूरी होते हैं। हाँ, हम लोग ये टर्म्स यूज जरूर करते हैं कि ये गेम सीपीयू इंटेंसिव है, ये गेम जीपीयू इंटेंसिव है, लेकिन कोई भी गेम हो सीपीयू जीपीयू दोनों यूज होते हैं। फ्रेम रेट जीपीयू के पास, ग्राफिक कार्ड के पास सीपीयू ही भेजता है। अब तुमने एक बेकार सा, एकदम बेकार सा सीपीयू लिया हुआ है और ग्राफिक कार्ड लगा दिया 1050 Ti, सॉरी 1080 Ti, 1080 Ti, या टाइटन एक्स पास्कल लगा दिया तुमने, टाइटन एक्स लगा दिया मान लो, या टाइटन जी लगा दिया, खतरनाक सा। तो अब पेंटियम जैसा प्रोसेसर, उसको उतनी, उसको जो फ्रेम रेट जो वो पुश कर सकता है, मान लो तुमने 1080 Ti लगाया, 1080 Ti 4K पे गेमिंग करा सकता है। अब वो 4K वाले फ्रेम रेट्स, या फिर तुम मान लो 240 हर्ट्स पे खेल रहे हो, तो तुम 240 हर्ट्स वाले वो जो फ्रेम रेट्स होते हैं वो पेंटियम कहाँ से प्रोसेस करेगा? पेंटियम की इतनी औकात ही नहीं है कि वो प्रोसेस कर पाए उन फ्रेम रेट्स को और तुम्हारी स्क्रीन पे डिस्प्ले पे दिखा पाए। सेम केस होता है जब तुम एक ग्राफिक कार्ड बहुत कमजोर ले लेते हो और तुम्हारा जो प्रोसेसर है वो तुमने ले लिया खतरनाक सा i7। यही होता है। देखो, तुमने i7 प्रोसेसर तगड़ा ले लिया यहाँ पे, लेकिन तुम्हारा ग्राफिक कार्ड वो है वो वीक है। ग्राफिक कार्ड अपनी औकात पे ही चलेगा। तुम अगर सोच रहे हो कि मैं i7 के साथ 1050 लगा के 1080 वाली गेमिंग करूंगा, तो ऐसा नहीं होने वाला है। 1050 Ti पे तुम्हें 1050 Ti वाली ही स्पीड मिलेगी, 1050 Ti वाले ही फ्रेम रेट्स मिलेंगे, भले ही तुम्हारा सीपीयू कोई सा भी हो। सीपीयू तुम्हारा कोई सा भी हो, फिर इंटेल का वो i7 7700K हो, या फिर तुम्हारा आई पेंटियम हो, फ्रेम रेट्स तुम्हें वही मिलेंगे जो तुम्हारा सीपीयू, जो तुम्हारा जीपीयू की कैपेबिलिटी, जितनी जीपीयू की मैक्सिमम कैपेबिलिटी होगी वो फ्रेम रेट उतने ही दिखाएगा। फिर चाहे तुम सीपीयू बदलते रहो, ज्यादा से ज्यादा थोड़ा बहुत फर्क आएगा, ज्यादा फर्क नहीं आएगा। तो इसीलिए सीपीयू और जीपीयू दोनों को बेस्ट परफॉर्मेंस और प्राइस रेशियो के हिसाब से पेयर करो। अगर तुम इतने महंगे महंगे जीपीयू और सस्ता सीपीयू, या फिर सस्ता सीपीयू और, या फिर महंगा जीपीयू और सस्ता सीपीयू, या फिर दूसरा केस क्या हो गया, मैं भूल गया, कंफ्यूज हो गया। या तो महंगा जीपीयू और सस्ता सीपीयू, या महंगा सीपीयू और सस्ता जीपीयू। ऐसा करोगे तो तुम्हारे पैसे डूबेंगे। तुम्हें करना क्या है, बजट के हिसाब से देखना है कि कौन सा सीपीयू कौन से जीपीयू के साथ पेयर होगा अच्छा, और कौन सा जीपीयू कौन से सीपीयू के साथ बढ़िया से पेयर होता है। वो तुम एक बार कंसिडर कर लो, एक बार तुम उस चीज़ को देख लो, एक बार तुम उस चीज़ को समझ लो, तो उसके बाद तुम पीसी बिल्ड कर सकते हो। दूसरी मिथ बात है, दूसरी मिथ क्या है, लोग सोचते हैं अगर हमने बड़ी बड़ी मतलब ज्यादा वॉट वाली पावर सप्लाई ले ली, 750 वॉट 1000 वॉट वाली पावर सप्लाई ले ली, तो वो बिजली ज्यादा कंज्यूम करेगी। देखो, अगर तुम्हारे पीसी की रिक्वायरमेंट 200 वॉट है, 200 वॉट है मान लो, लेकिन तुमने 1000 वॉट की पावर सप्लाई मान लो फिर भी लगा दी, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो दीवार से तुम्हारे बिजली के प्लग से तुम्हारे 1000 वॉट कंज्यूम कर रहा है। नहीं, 1000 वॉट की तुमने लगा दी, रेटिंग को, एफिशिएंसी को एक पल के लिए भूल जाओ, वो तुम्हारी दीवार से उतनी ही पावर कंज्यूम करने वाली है जितना तुम्हारा सीपीयू, तुम्हारा जीपीयू, तुम्हारा मदरबोर्ड, तुम्हारा मॉनिटर वगैरह, मतलब जो भी सब पेरिफेरल्स मिला के जितनी पावर बनती है, जितनी भी तुम्हारा सीपीयू मान लो 200 वॉट का है, अब भले ही तुमने 1000 वॉट की पावर सप्लाई लगा ली, लेकिन वो उस 1000 वॉट की पावर सप्लाई से भी 200 वॉट ही लेगा, और एक 600 वॉट की पावर सप्लाई से भी वो 200 वॉट ही लेगा। तो ये बात है। तो इसीलिए कभी भी कि अपने बिल्ड के हिसाब से महंगी पावर सप्लाई मत लो, या फिर अगर महंगी ले भी ली तो इस बात में डर में मत रहो कि तुम्हारा वो ज़्यादा ही बिजली का बिल आ जाएगा। नहीं, कुछ लोग तो ये सोच के महंगा बिल्ड नहीं करते हैं कि मैं i7 और 1050 Ti पे बिल्ड करूंगा तो मुझे 750 800 वॉट की पावर सप्लाई लगानी पड़ जाएगी, कोई बड़ी सी पावर सप्लाई लगानी पड़ जाएगी और मेरा बिजली का बिल ज़्यादा आ जाएगा। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। जितनी उसकी पावर कंजम्पशन होगी, पावर सप्लाई तुम कितनी भी बड़ी लगा लो, वो उतनी ही पावर कंज्यूम करेगा जितनी उसकी रिक्वायरमेंट है। लेकिन अगर तुम कम कम वोल्टेज वाली पावर सप्लाई लगा लो, मान लो तुम्हारा सीपीयू, तुम्हारा जीपीयू, तुम सब कुछ, मतलब जो तुम्हारा सीपीयू है, मतलब पूरा कंप्यूटर सिस्टम जो तुम्हारा है वो मान लो 500 वॉट चाहिए उसको चलने के लिए, लेकिन तुम उन्हें 200 वॉट या 450 वॉट की पावर सप्लाई लगाई हुई है,
तो फिर वो अंडर पावर हो गया, वहां पे तुम्हें दिक्कत आ जाएगी। तो कभी भी पावर सप्लाई को अंडर पावर मत रखो, मतलब जितनी तुम्हारी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से अच्छी पावर सप्लाई लो। बड़ी ले ली तुमने, मतलब ज्यादा वॉट की पावर सप्लाई ले ली, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कम वॉट की कमी मत लो। वैसे ध्यान से लो, क्योंकि ज्यादा वॉट की भी लोगे तो पावर तो वो ज्यादा नहीं खरीदेगी, लेकिन तुम्हारे पैसे उसको खरीदने में तो बर्बाद हो गए ना, उसकी जगह तुम कहीं और यूज कर सकते थे। तीसरा तीसरा लोग क्या सोचते हैं, लोग सोचते हैं कि मैंने अभी एक ले लिया एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड और एक बढ़िया सा इंटेल का सीपीयू, तो अब मैं एक मॉनिटर लूंगा जो फ्री सिंक वाला है। देखो गाइस, सिंपल सिंपल सीधी सीधी बात है। फ्री सिंक टेक्नोलॉजी जो काम करती है वो काम करती है एएमडी के ग्राफिक कार्ड के साथ। एनवीडिया के ग्राफिक कार्ड के साथ जो टेक्नोलॉजी काम करती है वो करती है जी सिंक। अब अब जी सिंक के मॉनिटर जो हैं वो हैं 50-50 हज़ार के, वो तुम खरीदने नहीं वाले हो वैसे भी, क्योंकि हम बजट गेमिंग की बात करते हैं। कोई खरीदता है तो अच्छी बात है भाई, मुझे भी एक दो पिक शेयर करना। अब अगर तुम्हारा पास एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है और तुम एक मॉनिटर लेने की सोच रहे हो, तो एक मॉनिटर में अगर तुम्हें फ्री सिंक टेक्नोलॉजी नहीं मिल रही है और बाकी रिक्वायरमेंट्स मॉनिटर तुम्हारी पूरी कर रहा है, तो ले लो उसे। ये मत देखो कि यार ये मॉनिटर 10 हज़ार का है लेकिन इसमें फ्री सिंक नहीं है, बाकी सब कुछ है लेकिन फ्री सिंक नहीं है। और ये वाला मॉनिटर 15 हज़ार का है, इसमें सब कुछ तो है ही है लेकिन साथ में फ्री सिंक भी है, तो मैं इसे लूंगा। लेकिन भाई जब तुम एनवीडिया का जीपीयू यूज कर रहे हो तो तुम फ्री सिंक का फायदा वैसे भी नहीं उठा पाओगे, तो तुम क्यों 15 हज़ार का मॉनिटर ले रहे हो, तुम 10 हज़ार वाला मॉनिटर ले लो ना। हालांकि फ्री सिंक वाले मॉनिटर 10 हज़ार के ही आते हैं, 10 हज़ार के आसपास मिलने शुरू हो जाते हैं, 10 हज़ार में 9 हज़ार में ऐसे ही, पर मैं तुम्हें बता रहा हूँ। और अगर किसी के पास एएमडी का ग्राफिक कार्ड है, वेगा 56, RX 480, 470, वेगा 64 वगैरह, तो वो जी सिंक मॉनिटर 50-50 हज़ार के ना ले, क्योंकि ये दोनों जो है वो काम नहीं करेंगे साथ में, और तुम्हें फिर भी वही तुम्हारा बात वही कि मतलब तुमने बेकार सिस्टम बिल्ड कर दिया। 50 हज़ार का मॉनिटर क्यों ले लिया, उस 50 हज़ार की जगह तुम कोई अच्छा हार्डवेयर यूज करते, कुछ और बिल्ड कर लेते, दो पीसी बिल्ड कर लेते, दोनों अगर घर में फैमिली में हो दो भाई वगैरह तो बगल बगल में बैठ के खेलते। तो क्यों एक तरीके से अपना नुकसान करना है। तो हमने तीन मिथ्स डिस्कस कर लिए। पहला तो मैंने सीपीयू जीपीयू जीपीयू सीपीयू वाला बताया। दूसरा हमने बात कर ली अपने पावर सप्लाई की। तीसरा हमने बात कर ली मॉनिटर वगैरह की ग्राफिक कार्ड के साथ कंपैरिजन। चौथा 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 मिथ है बाकी पीसी पेरिफेरल्स को लेके। लोग जो है जैसे मान लीजिए रैम, अब मैंने कई लोगों को देखा है जो लोग ना अपने पीसी बिल्ड में मान लो उन्होंने असूस का कोई और सिंक सपोर्टेड मदरबोर्ड ले लिया, उनके पास प्रोसेसर i5 है या i3 है या पेंटियम ही है, लेकिन उन्होंने मदरबोर्ड ले लिया और सिंक वाला, जो कि महंगे आते हैं। असूस के जो और सिंक वाले मदर, या फिर एमएसआई का मिस्टिक सिंक ले लो, या कोई और सिंक वाले इस टाइप गीगाबाइट का आता है, गीगाबाइट की लाइटिंग का जो आरजीबी लाइटिंग है उसका क्या नाम है यार, मैं भूल गया। गीगाबाइट का क्या है भाई लाइटिंग का नाम, मैं भूल गया। असूस का तो और सिंक है, एमएसआई का मिस्टिक सिंक है, गीगाबाइट का क्या है पता नहीं, जो भी है। तो मतलब इस तरीके का मदरबोर्ड तुम तब लो जब तुम्हारे पास एक्स्ट्रा पैसा हो। अगर तुम्हें सारा अपना पैसा परफॉर्मेंस पे लगाना है तो इस तरीके के मदरबोर्ड की जगह तुम एक नॉर्मल मदरबोर्ड पे जिनमें ये एस्थेटिक फीचर्स वगैरह ना हो, आरजीबी लाइटिंग वगैरह, वो तुम्हें सस्ते पड़ेंगे एज कम्पेयर टू नॉर्मल मदरबोर्ड्स। मतलब जो नॉर्मल मदरबोर्ड है वो तुम्हें सस्ते पड़ेंगे, और जितने ये आरजीबी वाले मदरबोर्ड हैं तुम्हें महंगे पड़ेंगे। तो अगर तुम्हें परफॉर्मेंस ही चाहिए तो और पैसे बचाने हैं तो इस तरीके के जो ये महंगे मदरबोर्ड है इनकी तरफ मत जाओ, और जो है सस्ते मदरबोर्ड है उनकी तरफ जाओ। इनकी फालतू आरजीबी राइटिंग पे पैसा खर्च मत करो। लेकिन अब आरजीबी का शौक यहीं पे खत्म नहीं होता है। अब तुमने एक मान लो फिर भी मदरबोर्ड ले भी लिया आरजीबी वाला, अभी लोग क्या करते हैं रैम भी आरजीबी वाली लेते हैं। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ यहाँ पे, कौन सी है वो, भूल गया मैं, ट्राइडेंट्स हाइपर कौन सी है यार वो, ट्राइडेंट्स करके कुछ है उसका नाम, स्क्रीन पे दिखा दूंगा मैं तुम्हें जब वीडियो बना रहा हूँ तो मैं स्क्रीन पे दिख गई होगी किसकी है वो। कॉर्स कूलर किसकी है यार, कॉर्सेर की तो नहीं है वो, ट्राइडेंट किसकी, हाइपर एक्स की है, पता नहीं किस ब्रांड की है वो। ट्राइडेंट्स करके रैम है, मैं भूल गया हूँ उसका नाम, जो ये तुम्हें स्क्रीन पे दिख रही है। अब ये रैम जो तुम्हें स्क्रीन पे दिख रही है, मुझे इसका ब्रांड यूज नाम में याद नहीं आ रहा है किसकी है यार ये रैम, पता नहीं यार कॉर्सेर की है, हाइपर एक्स की है, किसकी है भूल गया मैं। पर जो तुम्हें अभी स्क्रीन पे रैम दिख रही है ये 8 GB रैम है। अब तुम एक i5, i3, पेंटियम इन सब पे बिल्ड कर रहे हो, या i7 पे भी कर रहे हो, तुम्हारा बजट ज़्यादा नहीं है, तो तुम इस तरीके के 8 GB रैम पे पैसे क्यों खर्च कर रहे हो। या फिर कुछ लोग सोचते हैं कि मैं 3200 मेगाहर्ट्ज वाली रैम लूंगा, मैं 3000 मेगाहर्ट्ज वाली रैम लूंगा। देखो भैया सीधी सीधी बात है, तुम जितना रैम पे पैसा खर्च करोगे, वैसे भी रैम की प्राइसेस आजकल ज़्यादा चल रही हैं, 16-17 हज़ार की क्यों लेनी है तुमने ये रैम, जब तुम्हारा नॉर्मल एक
2400 मेगाहर्ट्ज वाली रैम 8 GB में काम चल रहा है गेमिंग में। फिर चाहे तुम i5 पे गेमिंग कर रहे हो, चाहे तुम फिर बिल्ड कर रहे हो अपने पेंटियम पे, 8 GB इज मोर देन इनफ। हर गेम, कोई भी ट्रिपल ए टाइटल 8 GB रैम बहुत होती है, बशर्ते तुम कोई प्रोडक्शन वर्क नहीं कर रहे हो, तुम्हारे फोटोशॉप पे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स नहीं होते हैं, तुम्हारे क्रोम में 1000 तरीके के टैब्स नहीं खुले होते हैं, तब तक 8 GB इनफ है। 8 GB से ज़्यादा तुम्हें ज़रूरत नहीं है। क्यों फालतू में तुम 8 GB वाली रैम लेके 3200 3000 मेगाहर्ट्ज के लालच में आके खर्च कर रहे हो उस पर ज़्यादा पैसा। एक दो फ्रेम से तुम्हें कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, एक दो फ्रेम से तुम्हें पता भी नहीं चलेंगे। और जितना तुम इस पे खर्च कर रहे हो रैम पे, इतना ज़्यादा 16-17 हज़ार की आती है ये महंगी महंगी रैम्स, उससे अच्छा या तो तुम अच्छे मॉनिटर पे ले लो, अच्छा मॉनिटर ले लो, TN पैनल हो तो IPS पैनल ले लो, 60 हर्ट का है तो उससे ऊपर का ले लो। 100 हर्ट्ज वाले भी आते हैं, 75 हर्ट्ज वाले आते हैं मॉनिटर्स, कुछ कुछ 120 हर्ट्ज वाले आते हैं, पर वो ज़्यादा महंगे हो गए। ग्राफिक कार्ड अच्छा ले लो, या CPU अच्छा ले लो, या SSD लगवा लो। क्यों उस पर इतना खर्च कर रहे हो एक रैम पे? इससे जो 2400 मेगाहर्ट्ज की रैम, तुम्हें बताऊँ मैं, 4000 5000 की रैम आती है 2400 मेगाहर्ट्ज की, 9000 की बिक रही है अभी। तो तुम क्यों खर्च कर रहे हो? एक ये मिथ है कि हम ज़्यादा मेगाहर्ट्ज वाली रैम लेंगे तो हमारी परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी। ये हर जगह एप्लीकेबल नहीं है। रैम के अपने काम करने के तरीके अलग होते हैं। हाँ, हालांकि राइजन में थोड़ा बहुत रैम स्पीड का फर्क पड़ रहा है, राइजन में मैं तुम्हें मानता हूँ, लेकिन अगर तुम इंटेल के प्लेटफॉर्म पे और गेमिंग में ज़्यादा कर रहे हो तो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। मैं तुम्हें लिख के दे सकता हूँ। कुछ टास्क ऐसे होते हैं जो रैम को इन्फ्लुएंस करेंगे रैम की स्पीड के हिसाब से, पर ज़्यादातर टास्क जो तुम गेमिंग वगैरह नॉर्मल टास्क करने वाले हो उसमें तो पता भी नहीं चलेगा कि 3200 मेगाहर्ट्ज वाली रैम में और 2133 मेगाहर्ट्ज वाली रैम में, जब तुम नॉर्मल टास्क वगैरह करोगे। और गाइस, एक मिथ लोगों के बीच में हमेशा से रहती है कि अगर हम एक PC बिल्ड कर लेंगे तगड़ा सा, कोई सा भी बिल्ड हो, चाहे वो 1080 के साथ i7 वाला हो, अच्छा से बिल्ड किया हुआ है, मतलब अब तुम्हारे CPU के साथ कोई दिक्कत नहीं है। CPU में मैं प्रोसेसर की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं CPU मतलब पूरे CPU की, CPU मतलब वो जो CPU होता है ना पूरे, जिसके अंदर मदरबोर्ड, समझ जाओ, मतलब मैं पूरे PC की बात कर रहा हूँ। मॉनिटर को हटा दो, कीबोर्ड वगैरह हटा दो, मैं पूरा PC की बात कर रहा हूँ। मदरबोर्ड, CPU, GPU, तुम्हारा रैम वगैरह हो गई, कूलिंग वगैरह हो गई, सब की बात कर रहा हूँ। मान लो तुमने सब एकदम बेहतरीन पेयर किया है, बेस्ट, मतलब बजट के हिसाब से प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो जो है वो एकदम बेस्ट है। लेकिन लोग मात कहाँ खा जाते हैं, ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि 1080 लगा लिया, i7 लगा लिया, और रैम तुमने 32 GB लगा दी। देखो गाइस, पहले तो 32 GB रैम की ज़रूरत नहीं है, जैसे कि मैंने तुम्हें पहले बताया, लेकिन इस मिथ की जो मैं बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली, लोग अच्छा खासा PC बिल्ड कर लेते हैं लेकिन फिर अपना मॉनिटर के बारे में भूल जाते हैं। लोग क्या करते हैं, 1050 Ti जब तक तुमने लिया हुआ है तब तक तुम्हारे 60 हर्ट्स का मॉनिटर मोर देन इनफ है, बहुत अच्छा है, बेहतरीन है। लेकिन अगर यार तुमने 1080 Ti है तुम्हारे पास, i7 है, 1070 भी है, तो तुम एक 60 हर्ट्ज वाला मॉनिटर लेके क्यों बैठे हो मेरे भाई? कम से कम 120 हर्ट्ज वाला मॉनिटर, या 100 हर्ट्ज वाले भी कुछ मॉनिटर्स आते हैं जो कि 100 हर्ट्ज के हैं लेकिन ओवरक्लॉक होके 120 तक पहुंच जाते हैं। ओवरक्लॉकिंग की बात कभी और करेंगे। तुम 60 हर्ट्ज वाले मॉनिटर पे क्यों बैठे हो? देखो गाइस, सिंपल सिंपल बात है, 1060 तक ठीक है, लेकिन जैसे तुम 1070 1080 Ti पे जाते हो तो ये ग्राफिक कार्ड जो है वो 2K 4K इन सब पे परफॉर्मेंस, मतलब इन सब पे गेमिंग कराने के कैपेबल है, और तुम इनकी बेइज्जती कर रहे हो अगर तुम इन्हें 1080p के मॉनिटर पे 60 हर्ट्ज पे इन पे खेल रहे हो। कोई दिक्कत नहीं है अगर तुम इन्हें 1080p पे 60 हर्ट्ज पे खेल रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तुम्हें सारे गेम्स अल्ट्रा पे करने पड़ेंगे, सारी सेटिंग्स हाई करनी पड़ेगी, लेकिन उनको हाई करने के बाद भी 1080p पर 60 हर्ट्ज से ज़्यादा ही ये पुश करेंगे। तो तुम एक अच्छा खासा मॉनिटर इनके लिए परचेज कर लो। लोग अंडर एस्टिमेट कर देते हैं, सोचते हैं कि मेरे पास एक 60 हर्ट्ज का 1080p IPS पैनल है तो मुझे 1080 Ti वाले ग्राफिक कार्ड, या टाइटन एक्स तो किसने खरीदा होगा इंडिया में? मुझे लगता है किसी ने खरीदा होगा, मतलब नॉर्मल जो तुम लोग मेरी वीडियो देख रहे हो इनमें से, पर मैं उदाहरण दे रहा हूँ। 1070 के साथ मैं 1080p वाला मॉनिटर लगा के चला रहा हूँ, देखो कोई दिक्कत बात नहीं है जब तक तुम 1066 GB, वैसे तो 1066 GB भी तुम्हें थोड़ा बहुत कुछ कुछ गेम्स में 2K और कुछ कुछ जो गेम्स है उनमें 120 हर्ट्ज वाली गेमिंग करा सकता है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे इस वीडियो में स्पेसिफिकली बता रहा हूँ, बड़े ग्राफिक कार्ड्स की बात कर रहा हूँ। 1080 Ti, 1070, 1080, 1070 Ti भी आ गया अब तो। ये सभी 2K 4K वाले ग्राफिक कार्ड्स हैं, इनकी बेइज्जती मत करो एक बेकार सा मॉनिटर लेके। लोग ये सोचते हैं कि ग्राफिक कार्ड अगर हमने PC तो अच्छा खासा बिल्ड कर लिया लेकिन मॉनिटर पे वो मतलब सब चल जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। मॉनिटर भी तुम्हारा अच्छा खासा होना चाहिए, तभी तुम्हें अच्छे फ्रेम रेट्स का मजा ले पाओगे, अच्छे डिस्प्ले का मजा ले पाओगे, अच्छे कलर्स का मजा ले पाओगे। प्लीज इस बात को समझो।
और अगर तुम्हें ये सब समझ में आ गया तो एक और मैं टिप देना चाहूँगा, प्रो टिप है भाई, प्रोफेशनल टिप, सच बता रहा हूँ। जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये मैं सब करके देख चुका हूँ। देखो, प्रो टिप मेरी ये है, अगर तुमने पीसी बिल्ड कर लिया, कभी भी अपने पीसी बिल्ड में कीबोर्ड और माउस को इंक्लूड मत करो। और अगर कर भी रहे हो तो कभी भी एक स्टार्टिंग में मैकेनिकल कीबोर्ड और एक गेमिंग माउस, हाई डीपीआई वाले माउस की वजह से अपना पीसी बिल्ड इधर उधर मत करो। अगर तुम एक 4,000 3-4 हज़ार का गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड ले रहे हो तो उसको कैंसिल कर। अगर तुम्हारा स्ट्रिक्ट बजट है, अगर तुम्हारा पैसे की कोई दिक्कत नहीं है तो बात अलग है, लेकिन अगर तुम्हारा बजट स्ट्रिक्ट है, खतरनाक बजट है, कम बजट है, तो भैया एक 3-4 हज़ार का मैकेनिकल कीबोर्ड मत, तो उस 3-4 हज़ार की को लगाओ या तो सीपीयू पे या ग्राफिक कार्ड पे, ठीक है। उसकी या तो मॉनिटर पे लगा लो, अच्छी जगह इस्तेमाल करो। इस कीबोर्ड और माउस पे कुछ नहीं रखा है, सही बता रहा हूँ। जब तक तुम कॉम्पिटिटिव गेमिंग नहीं कर रहे हो, तुम्हें सच में जरूरत नहीं पड़ रही है मैकेनिकल कीबोर्ड की या 100 तरीके की मैक्रो फंक्शन वाली कीबोर्ड की, गेमिंग माउस की डीपीआई सेटिंग्स की। कसम से बता रहा हूँ भाई, मैंने 150 रुपये वाले माउस में और 250 रुपये वाले कीबोर्ड में गेमिंग की है, कोई दिक्कत नहीं होती है। यूट्यूब में तुम्हें लालच मतलब भर भर के पड़ा है। तुम जब 8 GB वाला, मेरी खुद की अनबॉक्सिंग है कीबोर्ड और गेमिंग माउस की, मैं खुद यूज़ करता हूँ इसलिए मैं तुम्हें बता रहा हूँ। गेमिंग में फ्रेम रेट्स में तो बिल्कुल फर्क नहीं आने वाला है तुम्हारे, अगर तुम एक गेमिंग माउस और गेमिंग कीबोर्ड ले लोगे। गेमिंग माउस और गेमिंग कीबोर्ड से तुम्हारा बजट ही बढ़ेगा अगर तुम्हारा स्ट्रिक्ट बजट है। देखो, 8 GB 8 GB से तुम्हारा सिर्फ लुक्स एस्थेटिक्स वगैरह बढ़ेंगे, लेकिन अगर तुम स्ट्रिक्ट हो 30-40 हज़ार के बजट के अंदर हो तो कभी भी गेमिंग कीबोर्ड और माउस पे खर्चा मत करो। 200-250 के कीबोर्ड और माउस के जो वो 500-500 रुपये के कॉम्बो आते हैं ना, कीबोर्ड और माउस कॉम्बो, वो ले लो, बेस्ट रहेगा। कभी भी 3-4 हज़ार का मैकेनिकल कीबोर्ड मत लो जब तक तुम एक स्ट्रिक्ट बजट के अंदर हो। जब तुम्हारे पैसे की कोई दिक्कत नहीं है या तुमने खुद अपने पैसे जमा करे हैं, पीसी बिल्ड हो चुका है, उसके 3-4 महीने बाद पैसे जमा जमा कर करके अगर तुम कीबोर्ड वगैरह माउस ले रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब तुम एक पीसी बिल्ड कर रहे हो, स्ट्रिक्ट बजट के अंदर हो, सारे पैसे सीपीयू जीपीयू और मॉनिटर पे लगाओ और अपना पीसी बिल्ड। और अगर तुम केस भी बेकार बिना टेम्पर्ड ग्लास वाला लेना चाहते हो तो ले लो भाई, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। मेरा तो बस ये है कि भले सीपीयू वगैरह दिखने के तुम्हारा बेकार लगे, लेकिन अंदर कंपोनेंट्स बढ़िया होने चाहिए। और जब तक तुम्हारे अंदर के सीपीयू जीपीयू कंपोनेंट्स वगैरह बढ़िया काम कर रहे हैं, तुम्हारी गेमिंग में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। भले ही तुम उसकी तुम अपनी जो है कीमत वगैरह, तुम एक पुराने जो तुम्हारा पुराना सीपीयू का जो केस है तुमने वही यूज़ कर लिया, कोई तुम्हारे पास टेम्पर्ड ग्लास वाला केस नहीं है, साइड पैनल विंडो वाला केस नहीं है, कोई बात नहीं, वो चलेगा। लेकिन तुमने टेम्पर्ड ग्लास वाला, 8 GB पंखे वाला और गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड वाला और वन मतलब खतरनाक ही पीछे से 8 GB स्ट्रिप्स वगैरह लटका रखी है, डेस्क तुमने खतरनाक सा ले लिया, गेमिंग चेयर वगैरह ले रखी है, और गेमिंग किस पे कर रहे हो, पेंटियम है तुम्हारे पास गेमिंग के लिए और 1030 या 1050 Ti। तो भैया, जब तक तुम एक बजट के अंदर हो कभी भी एस्थेटिक्स पे खर्चा मत करो। पहले पीसी बिल्ड कर लो, उसके बाद खुद पैसे जमा करो, पॉकेट मनी मिलती रहती है, उन सबसे एस्थेटिक्स वगैरह लो। मैंने तो तुम्हें खुद बताया, गेमिंग माउस जो मैं खुद यूज़ करता हूँ वो 350 वाला गेमिंग माउस है यार। मैं खुद 4,000 वाला कीबोर्ड यूज़ करता हूँ और मुझे अभी भी अपना जो 250 रुपये का कीबोर्ड मिलता है एचपी का, उसमें कोई फ़र्क मुझे लगता नहीं है। टैक्टाइल फिलहाल टिक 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 वाली आवाज़ आती है, लेकिन गेमिंग के दौरान तुम्हें ऐसा कुछ नहीं है यार। जिंदगी भर तुमने बचपन में जीटी सैन एंड्रियास जब खेला होगा, जब जीटी सैन एंड्रियास आया था बहुत पहले बचपन में, अगर तुमने खेला होगा या जीटी वाई सिटी खेला होगा, तो तुमने कहीं भी मैकेनिकल कीबोर्ड का नाम भी नहीं सुना होगा। तो वो भी तो तुमने इसी कीबोर्ड पे खेला होगा, मेम्ब्रेन वाले पे। तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, बढ़िया गेमिंग होती है मैकेनिकल कीबोर्ड पे भी। उसी में खेलो, WSD के पे उंगली फेर फेर के घिस दो उनको, उनका WSD मिटा दो और उसी में करो। वीडियो अच्छी लगी भाई तो यार लाइक करो, सब्सक्राइब करो और चैनल को शेयर करो। धन्यवाद, बाय बाय, टेक केयर।